Lesson 10. The end of living, the beginning. How can you buy or sell the sky, the warmth of the land? The idea is strange to us. आप आकाश या भूमि की ऊष्मा को कैसे खरीद या बेच सकते हैं? यह विचार हमें अजीब लगता है। If we cannot own the freshness of the air and the sparkle of the water, how can you buy them? यदि हम हवा की ताजगी और पानी की चमक के स्वामी नहीं हो सकते, तो आप इन्हें कैसे खरीद सकते हैं? Every part of this earth is sacred to my people. इस धरती का हर हिस्सा मेरे लोगों के लिए पवित्र है। Every shining pine needle, every sandy shore, every mist in the dark woods, every clearing and humming insect is holy in the memory and experience of my people. हर चमकती हुई चीड़ की सुई, हर रेतीला किनारा, अंधकारमय जंगलों की हर धुन, हर खुला स्थान और गूंजता हुआ कीट, ये सब मेरे लोगों की स्मृतियों और अनुभवों में पवित्र हैं। The sap which courses through the trees carries the memory of the man. पेड़ों में बहने वाला रस मनुष्य की स्मृतियों को संजोए रखता है। We are a part of the earth and it is a part of us. हम पृथ्वी का एक हिस्सा हैं और यह हमारा एक हिस्सा है। The perfumed flowers are our sisters, the deer, the horse, the great eagle, these are our brothers. सुगंधित फूल हमारी बहनें हैं, हिरण, घोड़ा और महान गरुड़ हमारे भाई हैं। The rocky crests, the juices of the meadows, the body heat of the pony and man all belong to the same family. पथरीली चोटियाँ, घास के मैदानों का रस, टट्टू और मनुष्य की देह की ऊष्मा डैश ये सभी एक ही परिवार के अंग हैं। The rivers are our brothers, they quench our thirst. नदियाँ हमारे भाई हैं, वे हमारी प्यास बुझाती हैं। The rivers carry our canoes and feed our children. नदियाँ हमारी नावों को बहाती हैं और हमारे बच्चों का पोषण करती हैं। If we sell your land, you must remember and teach your children that the rivers are our brothers and yours, and you must give the rivers the kindness you would give any brother. यदि हम आपको अपनी भूमि बेचते हैं, तो आपको ये याद रखना चाहिए और अपने बच्चों को सिखाना चाहिए कि नदियाँ हमारे भाई हैं और तुम्हारे भी, और तुम्हें नदियों के प्रति वही दया दिखानी चाहिए जो तुम अपने किसी भाई के लिए रखते हो। There is no quiet place in the white man's cities. श्वेत व्यक्ति के नगरों में कोई शांत स्थान नहीं है। No place to hear the unfurling of leaves in spring or the rustle of an insect's wings. वहाँ वसंत में पत्तियों के खिलने की सरसराहट या किसी कीट के पंखों की हल्की गूंज सुनने का कोई स्थान नहीं है। But perhaps it is because I am a. लेकिन शायद इसका कारण यह है कि मैं savage and do not understand. The clatter only seems to insult the ears. मैं असभ्य हूँ और समझ नहीं पाता। यह शोर केवल कानों का अपमान करता है। And what is there to life if a man cannot hear the lonely cry of the whippoorwill or the arguments of the frogs around the pond at night? और जीवन में बचा ही क्या, यदि कोई व्यक्ति रात में जलाशय के पास बैठी मेंढकों की बहस या भिप्रविल पक्षी की गाठी पुकार न सुन सके? I am a red man and do not understand. मैं एक रेड इंडियन हूँ और समझ नहीं पाता। The Indian prefers the soft sound of the wind darting over the face of a pond and the smell of the wind itself, cleansed by a midday rain or scented with a pinyon pine. भारतीय को तालाब की सतह पर बहती हवा की मृदु ध्वनि अधिक प्रिय है और उसी हवा की सुगंध जो दोपहर की वर्षा से स्वच्छ हो गई हो या पिनोन पाइन के वृक्षों की सुगंध से भर गई हो। The air is precious to the red man, for all things share the same breath. The beast, the tree, the man, they all share the same breath. रेड इंडियन के लिए वायु बहुमूल्य है, क्योंकि सभी जीव एक ही श्वास को साझा करते हैं। डैश पशु, वृक्ष, मनुष्य, सभी एक ही सांस में जीते हैं। The white man does not seem to notice the air he breathes. Like a man dying for many days, he is numb to the stench. श्वेत व्यक्ति उस हवा को नहीं देखता जिसे वह स्वयं सांस में लेता है। वह एक लंबे समय से मरते हुए मनुष्य की तरह है जिसे दुर्गंध की अनुभूति भी नहीं होती। But if we sell our land, you must remember that the air is precious to us, that the air shares its spirit with all the life it supports. लेकिन यदि हम अपनी भूमि बेचते हैं, तो तुम्हें ये याद रखना होगा कि हमारे लिए वायु बहुत मूल्यवान है, क्योंकि यह जीवन को प्राण देती है। The wind that gave our forefather his first breath also receives his last sigh. जिस हवा ने हमारे पूर्वज को उसकी पहली सांस दी, वही उसकी अंतिम सांस भी ग्रहण करती है।
And if we sell your land, you must keep it apart and sacred, as a place wherein the white man can go to taste the wind that is sweetened by the meadow's flowers. और यदि हम तुम्हें अपनी भूमि बेचते हैं, तो इसे पवित्र और विशिष्ट बनाए रखना, ताकि यहाँ तक कि श्वेत व्यक्ति भी आकर उस वायु का अनुभव कर सके, जो घास के मैदानों के फूलों से सुवासित हुई है. So we will consider your offer to buy our land. If we decide to accept, we will make one condition: the white man must treat the beasts of this land as his brothers. तो हम तुम्हारी भूमि खरीदने के प्रस्ताव पर विचार करेंगे. यदि हम इसे स्वीकार करने का निश्चय करें, तो हमारी एक शर्त होगी: श्वेत व्यक्ति को इस भूमि के पशुओं को अपने भाइयों की तरह मानना होगा. What is man without the beasts? If all the beasts were gone, man would die from a great loneliness of spirit. मनुष्य पशुओं के बिना क्या है? यदि सभी पशु विलुप्त हो जाएं, तो मनुष्य आत्मा की एक महान एकाकी पीड़ा से मर जाएगा. For whatever happens to the beasts, soon happens to man. All things are connected. जो कुछ भी पशुओं के साथ घटित होता है, वही शीघ्र ही मनुष्य के साथ भी होता है. सभी चीजें एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं. You must teach your children that the ground beneath their feet is the ashes of our grandfathers. तुम्हें अपने बच्चों को सिखाना होगा कि उनके पैरों के नीचे की भूमि हमारे पूर्वजों की राख से बनी है. So that they will respect the land, tell your children that the earth is rich with the lives of our kin. ताकि वे भूमि का सम्मान करें, अपने बच्चों को बताओ कि यह पृथ्वी हमारे पूर्वजों के जीवन से समृद्ध है. Teach your children what we have taught our children, that the earth is our mother. अपने बच्चों को वही सिखाओ जो हमने अपने बच्चों को सिखाया है, कि यह पृथ्वी हमारी माता है. Whatever befalls the earth befalls the sons of the earth. If men spit upon the ground, they spit upon themselves. जो कुछ भी पृथ्वी पर घटित होता है, वही पृथ्वी के पुत्रों पर भी होता है. यदि मनुष्य पृथ्वी पर थूकता है, तो वह स्वयं पर ही थूकता है. This we know, the earth does not belong to man, man belongs to earth. यह हम जानते हैं, पृथ्वी मनुष्य की संपत्ति नहीं है, बल्कि मनुष्य पृथ्वी का अंग है. This we know, all things are connected like blood which unite one family. All things are connected. यह हम जानते हैं, सभी चीजें उसी प्रकार जुड़ी हुई हैं, जैसे रक्त किसी परिवार को जोड़ता है. सभी चीजें परस्पर जुड़ी हुई हैं. Man did not weave the web of life, he is merely a strand in it. मनुष्य ने जीवन के जाल को नहीं बुना है, वह केवल उसका एक तंतु मात्र है. Whatever he does to the web, he does to himself. जो कुछ भी वह इस जाल के साथ करता है, वह स्वयं के साथ करता है. We may be brothers, after all. We shall see. शायद अंततः हम भाई ही हैं. यह समय बताएगा. One thing we know, which the white. एक बात हम जानते हैं, जो श्वेत. Own him as you wish to own this land, but you cannot. तुम उसे वैसे ही अपना नहीं बना सकते जैसे तुम इस भूमि को अपना बनाना चाहते हो, परंतु तुम ऐसा नहीं कर सकते. He is the God of man, and his compassion is equal for the red man and the white. वह संपूर्ण मानवता का ईश्वर है, और उसकी करुणा रेड इंडियन तथा श्वेत व्यक्ति दोनों के लिए समान है. This earth is precious to him, and to harm the earth is to heap contempt on its creator. यह पृथ्वी उसके लिए बहुमूल्य है, और पृथ्वी को नुकसान पहुंचाना उसके सृष्टिकर्ता का अपमान करना है. The whites too shall pass. श्वेत लोग भी समाप्त हो जाएंगे. But in your perishing, you will shine brightly, fired by the strength of the God who brought you to this land and for some purpose gave you dominion over this land and over the red man. परंतु तुम्हारी समाप्ति में तुम ईश्वर की शक्ति से चमकोगे, जिसने तुम्हें इस भूमि पर लाया, किसी उद्देश्य से इस भूमि तथा रेड इंडियन पर तुम्हें अधिकार दिया. That destiny is a mystery to us, for we do not understand when the buffaloes are slaughtered. वह नियति हमारे लिए एक रहस्य है, क्योंकि हम ये नहीं समझ सकते जब भैंसों का वध कर दिया जाता है. The wild horses are tamed, the secret corners of the forest heavy with the scent of many men and the view of the ripe hills blotted out by talking wires. जंगली घोड़ों को पालतू बना लिया जाता है, जंगल के गुप्त कोनों में मनुष्यों की गंध भर जाती है, और परिपक्व पहाड़ियों के दृश्य को बात करने वाले तारों से मिटा दिया जाता है. Where is the thicket? Gone. झाड़ियाँ कहाँ हैं? समाप्त हो गईं.
Where is the eagle? Gone. गरुड़ कहाँ है? चला गया. The end of living and the beginning of survival. जीवन का अंत और केवल अस्तित्व बचाने की शुरुआत. Chief Seattle. Chief Seattle. Word meaning: sap, the liquid which carries food to all parts of a plant. रस, पौधे के अंदर पोषण पहुंचाने वाला तरल. Strand, a single piece of thread, धागे का एक तंतु, कपड़े या रस्सी का एक पतला रेशा. Compassion, sympathy for the sufferings of others, दया, सहानुभूति, दूसरों के दुख को समझकर मदद करने की भावना. Crest, the top of a hill, शिखर, पहाड़ या लहर का सबसे ऊंचा भाग. Canoes, the light, narrow boats, डोंगी, एक हल्की और पतली नाव जिसे चप्पू से चलाया जाता है. Contempt, absence of respect and admiration, तिरस्कार, घृणा, किसी के प्रति सम्मान की कमी. Whippoorwill, a small bird of North America with a cry like its name. Whippoorwill पक्षी, उत्तरी अमेरिका का एक छोटा पक्षी जो अपने नाम की तरह आवाज निकालता है. Dominion, power or right to rule, शासन, प्रभुत्व, शासन करने का अधिकार या शक्ति. Darting, moving suddenly and quickly, तेजी से दौड़ना, अचानक और तेजी से हिलना डुलना. Thicket, growth of bushes and small trees, झाड़ी, घने पेड़ पौधों का समूह. Stench, bad smell, दुर्गंध, बहुत तेज और अप्रिय गंध. Like, share and subscribe.